हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। तो माफ़ी चाहूँगा, काफ़ी दिनों के बाद वीडियो लेके आ रहा हूँ आप लोग के लिए। तो दरअसल दोस्तों, हमारा जो पुराना मशीन था, गाड़ी धोने वाला वॉशिंग मशीन, वो ख़राब हो चुका है। वो अच्छे से काम नहीं करता था, जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। तो फिलहाल मैंने बहुत ही अच्छा कंपनी का बहुत हाई प्रेशर पंप अब हमने अपनी दुकान के लिए ख़रीद लिया है। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि कौन सा पंप हमने दुकान में ख़रीदा है, तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिएगा। वीडियो के एंड में मैं आपको मशीन भी दिखाऊंगा कि कौन सा मशीन हमने अपनी दुकान के लिए ख़रीदा है। वो मशीन काफ़ी अच्छा है, उसका प्रेशर काफ़ी अच्छा है। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि उसका प्रेशर कैसा है। आज हम पहला वॉश करने वाले उस मशीन से, तो ज़रूर पूरा वीडियो देखिएगा। कितना अच्छा मशीन है, कैसे काम करता है। फिलहाल मैं आपको गाड़ी की कंडीशन चारों तरफ से दिखा दिया हूँ कि कैसा गाड़ी कितना ज़्यादा गंदा है। और ये मशीन के साथ दोस्तों इस टाइप का कुछ गन आता है, 4 नोजल आता है। तो अब आपसे मैं लास्ट मिलता हूँ, आपको मशीन दिखाता हूँ और साथ में सर्विस चार्ज भी बताऊँगा। चलिए अब काम शुरू करते हैं। रुक जाओ।
तो दोस्तों गाड़ी का काम पूरा हो चुका है और मैं आपको दिखा दूं, ये हमारा नया मशीन है। देख सकते हैं आदित्य कंपनी का दोस्तों, ये 3 HP का इसमें मोटर लगा हुआ है और लॉयन 250C का ये हेड है। काफ़ी तगड़ा मशीन है, आपने देखा ही इसका परफॉर्मेंस। इस टाइप का कुछ इसका सेटिंग है इनलेट आउटलेट का। तो उम्मीद है आपको वीडियो